यहाँ पर पटरी टूट गई है, इसकी मरम्मत की जा रही है। देखिए कितना बड़ा सुराग हो चुका है। अब इसको सफाई किया जा रहा है पेट्रोल से और इसको घिसा जा रहा है। इसके बाद इस मशीन के द्वारा इसको जलाया जाएगा आयरन को, जो ये पेट्रोल से चलती है मशीन। अब देख सकते हैं आप, ये हो जाने के बाद ऐसा पटरी हो जाता है। अब ये देखो यहाँ पर नापा जा रहा है किस एंगल में बैठाया जाए। उसके बाद ये एक डाई कह सकते हैं जो ट्रेन को, पटरी को एक लेवल लाने में मदद देती है। जैसे इसको बैठा दिया गया उसके खांचे में। इसके बाद देख सकते हैं आप, ये कुछ मटेरियल होता है, लोहे का ही होता है। देखो होने के बाद ऐसा दिखता है। अब इसको इस मशीन के द्वारा इसे घिसा गया है, देखो।